क्या आपको बैठते, झुकते या चलते समय हड्डियों के जोड़ों से चटकने की आवाज़ आती है? तो यह एक सामान्य और स्वाभाविक समस्या है। हाँ, तब सावधान होने की आवश्यकता है जब जोड़ों में चटकने की आवाज़ के साथ हमेशा दर्द महसूस होने लगे। ऐसी स्थिति में आपको हड्डी रोग विशेषज्ञ से मिलना चाहिए। अगर दर्द बढ़ने के साथ साथ और भी तकलीफ़ रहती है तो यह पोषक तत्वों की कमी हो सकती है और यह भी इसका कारण हो सकता है। आइए उन पोषक तत्वों के विषय में जानते हैं जिनकी कमी के कारण ऐसा हो सकता है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण विटामिन है जिसे हम विटामिन डी के नाम से जानते हैं। हड्डियों को मजबूती देने और उनके लचीलेपन को बनाए रखने में विटामिन डी बहुत ही सहायक है। विटामिन डी की कमी से हड्डियां कमज़ोर हो सकती हैं और उनमें से आवाज़ भी आ सकती है। इस बात को हमेशा ध्यान में रखने की ज़रूरत है जिससे आप ऐसे खाद्य पदार्थ का सेवन करें जिससे इसकी आवश्यकता पूरी हो सके। वैसे तो यह विटामिन सूर्य की रोशनी में कुछ देर नियमित रूप से बैठने से पूरी हो सकती है। कैल्शियम का सेवन करने से हड्डियों को मजबूती मिलती है और मांसपेशियों के संकुचन में सुधार होता है। कैल्शियम की कमी से हड्डियों का घनत्व कम हो जाता है और जोड़ों में परेशानी और जोड़ों से चटकने की आवाज़ आ सकती है। जोड़ों के स्वास्थ्य के लिए विटामिन सी का महत्व कम नहीं है। यह जोड़ों की मरम्मत करता है और जोड़ों के स्वास्थ्य को बेहतरीन बनाता है। इस बात को आप ध्यान में रखें। विटामिन सी की कमी जोड़ों की मरम्मत में बाधक हो सकती है। जोड़ों में चटकने की आवाज़ विटामिन सी के कारण भी हो सकता है। ओमेगा 3 फैटी एसिड भी हड्डियों के लिए ज़रूरी तत्वों में से एक है। यह हड्डियों के जोड़ों में ग्रीसिंग या चिकनाई बढ़ाने का काम करता है। साथ ही सूजन या इन्फ्लामेशन को भी घटाता है। मैग्नीशियम भी कम महत्वपूर्ण नहीं है। हड्डियों के घनत्व में वृद्धि, हड्डियों के निर्माण और हड्डियों के कार्य के लिए सबसे आवश्यक पोषक तत्व है। मैग्नीशियम की कमी से हड्डियों में चटकने की आवाज़ आ सकती है और जोड़ों में दर्द भी हो सकता है। अन्य कारणों से भी हड्डियों के जोड़ों से आवाज़ आ सकती है। जहां हड्डियों के जोड़ होते हैं सिनोवियल फ्लूइड पाया जाता है जिसके अंदर बुलबुले बन जाते हैं। इस कारण से भी हड्डियां चटक सकती हैं। इसके साथ ही पुराने आर्थराइटिस के कारण भी हड्डियां चटक सकती हैं। उपास्थि में चोट लगने के कारण, लिगामेंट में चोट लगने के कारण भी हड्डियों से आवाज़ आ सकती है। एक अन्य कारण तनाव या स्ट्रेस भी है जिसकी वजह से जोड़ों में आवाज़ आ सकती है। तनाव व्यक्ति के जीवन की आम समस्या है। किसी भी प्रकार का तनाव अपच, हड्डियों के टूटने जैसी आवाज़ और अन्य समस्याओं का कारण बन सकता है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए कुछ सुझाव हैं, इन्हें जानिए। आप संतुलित आहार लें जिसमें आवश्यक पोषक तत्व जैसे विटामिन डी, विटामिन सी और ओमेगा 3 फैटी एसिड शामिल हों। यदि आप योग, व्यायाम को नियमित रूप से करते हैं तो आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। साथ ही हड्डियों को भी मजबूती मिलेगी जिससे हड्डियों का चटकना बंद हो सकता है। प्रतिदिन कम से कम 7 से 8 गिलास पानी पीना भी बहुत ज़रूरी है। इससे हमारी बॉडी हाइड्रेट रहती है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए समग्र रूप से लाभप्रद है। जोड़ों में
कटकट की आवाज़ को रोकने के लिए वसादुक मछली या फैटी फिश जैसे सेल्मन, मैकरल, सार्डिन और साथ ही पत्तेदार सब्जियां और हरी सब्जियां, पालक, पत्ता गोभी, लौकी, भिंडी, करेला आदि अपने भोजन में ज़रूर शामिल करें। ड्राई फ्रूट्स में अखरोट, बादाम, पिस्ता, किशमिश और सीड्स में अलसी, चिया सीड्स, सोयाबीन ले सकते हैं। डेयरी उत्पाद में दूध, पनीर, दही और दूध से बने प्रोडक्ट्स का आप सेवन करें। संतरे, कीवी, सेब और इसके साथ ही अपने भोजन में साबुत अनाज जैसे भूरा चावल, किनोवा, जई, जौ, बाजरा, अन्य चीज़ें भी शामिल करें। रसभरी ब्लैकबेरी, स्ट्रॉबेरी, जामुन और मसालों में लहसुन, प्याज का ज़रूर सेवन करें। फिर एक बार हम कहना चाहेंगे कि सही और संतुलित आहार आपकी हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है और आपको पूरे दिन फिट और ऊर्जावान बनाए रखने में मदद करता है। शरीर में आवश्यक पोषक तत्वों की कमी के कारण भी जोड़ों में चटकने की आवाज़ आती है। शरीर में पोषक तत्वों की उचित मात्रा हड्डियों में चटकने की आवाज़ की समस्या को दूर रखने में आपकी मदद कर सकता है। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट्स करें और शेयर करें। धन्यवाद।